हेलो दोस्तों, मैं अंकित पांडे। आज मैं दिखाऊंगा आपको कि मशीन से सीमेंट का मसाला कैसे बनता है। तो सबसे पहले ये देखिए कि ये सैंड है, बालू है, इसको सब मशीन में डाल रहे हैं। ये बजरी है, पानी भी डालते हैं। सीमेंट डालें। और दोस्तों देखिए, अब हमारा मसाला तैयार हो गया है सीमेंट का। तो दोस्तों, इस प्रकार से सीमेंट का मसाला मशीन में बनता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। थैंक यू।